क्या क्लिकिंग साउंड इज़ कॉमन हमारे नी रिप्लेसमेंट सर्जरीज के बाद? येस, इट इज़ वेरी कॉमन, क्योंकि वो हमें ड्यूरिंग द रिकवरी प्रोसेस, जो प्रोस्थेसिस है, जो हमने इम्प्लांट लगाया है, और जो सॉफ्ट टिश्यू है, मीन द मसल्स एंड द कैप्सूल्स एवरीथिंग, वो इंटरेक्शन के वो धीरे धीरे बेटर होता है, तो क्लिकिंग साउंड इज़ नॉर्मल. बट इफ़ इट इज़ एसोसिएटेड विद पेन, redness and swelling, so that is a thing to be taken care of. Otherwise it's normal.